ये भाईजानी ने भाईजाना ने हार्ड डिस्क का मसला होंदा पिया ये चेंज करने पे नवी ला के देने पे 4000 TB ये दो को दसे ने जो कीने लग रही है क्या यू थी नहीं ना सारा कुछ ये फिट ठीक है ये फिट ठीक है और बाला से चल पड़ी बस ये दोस्तों दिखे ने कि मैं इंस्टॉल थी ने कि मैं रिकॉर्ड करे सी तब वो निकले ना कि जरी हार्ड ड्राइव ना नवी लग गई तब वो निकले ना कि अभी ले किवें चलती है तो किवें इंस्टॉलमेंट थी है सारा कुछ सिस्टम तक निकले ना आपको इंस्टॉल में थी भी जी हमने तो गाइस जैसे करने पे इंस्टॉलमेंट तो ये जरी ये लग गई ठीक है ना हम उनके बाद करने पे अस इंस्टॉलमेंट करने के बाद तरीका दसेना है कि अभी इनके बाद क्या थी सारा को तरीका उस्ताद जी इंस्टॉलमेंट करने पे जी इतों को ले सोच चलसी इतों को ले डिफॉल्ट क्या है ये जो उस्ताद जी इसकी खराब थी गई हेल्थ जीरो थी गई इनकी वजह को सब चेंज करनी पड़ेगी अच्छा सही सही उन्हीं को अगर कंप्यूटर लो ना ये तो चल रही थी बाज़ को चलती है बाज़ को नहीं चलती पूरी कैसी उन्होंने बस जी बढ़ गया कैमरा ओके ठीक है ले आओ कि कैंसिल वैसे सारा कुछ ना ओके ठीक है कैमरा हर शय वगैरह हर जी फिट कर देते हैं यही सिर्फ उन्हीं का मसला है हार्ड ड्राइव का ये पे सारा कुछ हूँ ओके ठीक है सारा कुछ फाइनल ठीक है सब कुछ कितना कैमरा लगे खड़े हैं 7 कैमरा लगे खड़े हैं ये पे जी फिट मिनट मारे जगह भाई जी वीडियो ना 5 मिनट की वीडियो बड़ी है तो उस्ताद मिनट मारे
कैमरा वगैरह हर शे फिट सारा को रिकॉर्ड आ गया ठीक है ना। तो जै ही बनवाना है ना, जै ही मतलब कैमरा वगैरह की रिकॉर्डिंग सारा को करवाना है तो नंबर वगैरह तले उस्ताद साहब का मेंशन करेंगे पे ठीक है। ते नंबर वगैरह ही मिल गई तो लोकेशन वगैरह ही मिल गई सारा कुछ तलो भाई मैं तो मेंशन कर देना उस्ताद जी का सारा को नंबर वगैरह ही तो दे देना। बाकी वीडियो चंगी लगी लाइक कर दो, फॉलो करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं ताकि नवे